अगर आपके घर में भी बरसात के मौसम में छोटे बच्चों के गले में खराश या फिर खांसी हो जाती है तो ऐसे में कुछ घरेलू उपाय हैं जिसे अपनाकर आप सूखी खांसी से छुटकारा पा सकते हैं। अगर आपके घर में 1 साल से बड़ा बच्चा है तो आप इसे 1 चम्मच शहद खिला सकते हैं। इससे सूखी खांसी में भी मदद मिलेगी, साथ ही गले की खराश भी दूर हो जाएगी। वहीं अगर आपका बच्चा गर्म पानी से गरारे करने लायक बड़ा है तो उसे नमक वाले गर्म पानी से गरारे करवाएं, इससे गले को आराम महसूस होगा। वहीं ऐसे में हल्दी वाला दूध भी बच्चे के लिए बहुत ज्यादा फायदेमंद है। हल्दी में एंटीबैक्टीरियल, एंटीवायरल और एंटी इंफ्लेमेटरी गुण होते हैं जो बंद नाक को ठीक करने में और गले में भी आराम देते हैं। वहीं बच्चों में पानी की कमी होने पर भी उन्हें छोटी छोटी दिक्कतें होने लगती हैं। बच्चा बहुत छोटा है तो उसे कम से कम 1 से 2 गिलास पानी दिन भर में जरूर पिलाएं।